मोहब्बत नहीं, पैसों से मोहब्बत। पेंशन लेने की उम्र में सबको टेंशन दे रहे हैं चच्चा। तो चच्चा जी हम लोग क्या संन्यास ले ले? सच में लड़कियों के पास दिमाग नहीं होता, प्यार सच में अंधा होता है, आज देख लिया। यूं ही देश की आबादी 140 करोड़ नहीं है, कुछ योद्धा आखिरी सांस तक लड़े हैं। कोई गाली नहीं देगा। दीदी का कहना है कि चच्चा की इनकम और दूसरा इनके दिन कम। बकरे को मारने से पहले माला डाली जाती है। इससे साफ साफ पता चलता है कि लड़कियां पैसों के लिए कुछ भी कर सकती है। मनी कैन नॉट बाय हा बट इट कैन बाय